वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो कैसी है अपनी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे गाइस। सो गाइस फाइनली आज मैंने एक्सट्रीम की टॉप स्पीड टेस्ट की है। सो इस व्लॉग को प्लीज़ स्किप ना करें। व्लॉग में मैंने एक्सट्रीम को जितना हो सकता है पिलियन के साथ और विदाउट पिलियन दोनों टेस्ट किया है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप ना करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो एंजॉय द व्लॉग। ये क्या था? सारे अटेम्प्ट्स करने के बाद रिज़ल्ट ये आया कि बाइक फाइनली 116 टॉप स्पीड गई। और बाकी भी इसके बाद भी एक आध वीडियो मैं इसकी लाऊंगा और हम लोग ट्राई करेंगे। थोड़ा सा विंड ब्लास्ट था। सो दिस वाज ऑल अबाउट द वीडियो एंड आई ट्राइड माई बेस्ट टू रीच द टॉपेस्ट स्पीड ऑफ द बाइक। सो जितना हो सका मुझसे मैंने बाइक को भगाया और पता नहीं इसे आगे जाएगी या नहीं जाएगी। सो आज के लिए इतना ही गाइस। और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अभी तक अगर आप लोगों ने इसकी पूरी डिटेल वीडियो नहीं देखी तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके आप लोग देख सकते हो, लिंक पे चेकआउट करके, या फिर मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। बने रहे मेरे चैनल के साथ इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स देखने के लिए। थैंक्स फॉर वाचिंग द वीडियो गाइज। होप यू ऑल गाइज लाइक द वीडियो।